शैतान की दावत चार चीज़ों से चलती है, हुकूमत से, ताकत से, पैसे से, औरत से। गलत औरत, आज बुरी नहीं, गलत औरत। अद्दुनिया कुल्लुहा मता व खैरु मताअहा अलमरअतु सालिहा। दुनिया मुख्तसर सामान ज़िंदगी है और इसकी सबसे आला दर्जे की चीज़ नेक औरत है। निसा से मुराद है गलत औरत। हुब्बिबा इलैया सल, मुझे तीन बातें पसंद हैं, खुशबू, औरत, औरत से क्या मुराद है, बीवियां, बीवियां, और मेरी आंखों की ठंडक नमाज। तो चार बातों से बातिल फैलता है। ये सारी चीजें मेरा इस्तिंबात है जो मैंने हदीस से लिया, कुरान से लिया।